जा गए अपनी नई वीडियो में। ये सीट अपन को लगाना है। उससे पहले पाइप काटते, अगर पाइप से नहीं कट रहा तो फिर मशीन लगाई हमने। पहले हाथ जोड़ना चाहिए मशीन के, फिर अपन ने मशीन चलाई, फिर एकदम साफ से एकदम बराबर शेप में काट दिया है आराम से। मशीन पकड़ना दोनों हाथों से कभी भी कोई भी चलाए तो, है ना। ये अच्छे से काटा पीटी कर दिए, कट गया बस, एकदम कट गया। साफ करना पड़ता है फिर पूरी कटिंग एकदम गोल शेप में, नहीं तो पानी का लीकेज होता है। कभी काटते समय एकदम देखना पड़ता है कि और उनको साफ कर लेना पूरा ही। ये बंद कर दिया अपन ने मशीन। फिर अपन सीट रख के देखा सही आ रही कि नहीं आ रही। सीट सही आ रही, बस हिला डुली नहीं होनी चाहिए सीट में, तो समझ लो सीट सही आ रही। उसके बाद अपन ने इनका फ्लैस्टिंग निकाला, फ्लैस्टिंग रख के देखा पाइप छोटा पड़ रहा है। फिर पाइप छोटा करने के बड़ा करने के चक्कर में अपन पाइप को फिर काटते हैं। पाइप काटने के बाद अपना पाइप कट गया था पूरा। फिर इसको अच्छे से अपन नापने के बाद फिर इसको सोलवेंट लगा के गर्म करते थे। फिर इसको अच्छे से गर्म करके कर देते हैं। फिर इसको फंसा के देखते हैं फंसता है कि नहीं फंस रहा है। फिर उसके बाद इसकी कटिंग करके फिर से आग लगाई थी। फिर आग लगा दिया अपन ने इसको, फिर देखते जल रहा है कि नहीं जल रहा। फिर गर्म हो जाए बहुत देर तो इसको नरम करना पड़ता है पाइप को, जब जाके इसका पाइप फंसता है। फिर इसको देखते हैं अपन फंसता है कि नहीं फंसता। अच्छे जोर लगा के इसको करना पड़ेगा, नहीं कर रहा है। फिर उसके बाद अपन इसको ऐसा करेंगे, बाद में छोड़ेंगे। फिर इसके बाद अपन अपनी सीट लगा देते हैं। अब तक सीट लगाने देते जब तक अपन अपने पाइप को पहले वाइट सीमेंट को घोल लेते हैं पानी के साथ। इसको आटा की तरह उसलना पड़ता है पूरी सीट को जोड़ने के लिए। हाँ, अब तक पूरा अच्छे से मिक्स लेते हैं, पूरा अच्छे से पूरा पाउडर को मिक्स करके वो डाल लेते हैं और मिला कर फिर अच्छा 5 किलो का पैकेट आता है। हेलो गाइस, इसके बाद इसको अच्छे से मिक्स करके एकदम आटा का भी यूज़ कर लेते हैं। फिर इसके बाद अच्छे से पूरा मिला के इनको फिर अच्छे से पानी में मिला लेना कभी भी। फिर उसके बाद अपन पापा जी आ जाते हैं, फिर हमें बताते कि ऐसा करना चाहिए वैसा करना चाहिए। फिर उसके बाद थोड़ा मिलवा के पानी वानी फिर हाथ लगा के फिर उसके बाद अपन राइट साइड पापा ने तो रख दिया हमारे, बाकी फिर मिला के मैंने भी रख दिया सीट के आने गानी। हाँ, पुराने गानी रख दिए सीट के। फिर अपनी सीट उठाई, अपन ने सीट को बिठाई पापा जी ने। फिर सीट की दवाई अच्छे से फिर पूरा सब देख के निकाला। राइट साइड में छेद रहता है उसमें से निकलना चाहिए राइट से। ये अपन ने सीट लगाई, अब इसकी साफ़ सफाई कर देते हैं राइट साइड से जो भी बाहर निकल गया है। उसके बाद पूरा अच्छे साफ़ कर लेते हैं। फिर एकदम पूरा साफ़ करने के बाद इंच टेप से नापा आड़ा टेढ़ा के है कि नहीं, सीधी लेवल में आई है। उसके बाद पूरी करनी से वगैरह पूरा राइट साइड में जो वाइट सीमेंट लगी थी पूरा साफ़ कर दी। हाँ, पूरी आने गानी सब दूर से साफ़ करने के बाद फिर फ्लैश टैंक की बारी। फ्लैश टैंक लगाने के लिए लेकर आए। फ्लैश टैंक को अपन ने फ्लैश टैंक लगा रहा है, फ्लैश टैंक का निशान मार लिया अपन ने कहाँ होल करना मशीन से। फिर उसके बाद देख लो ये ऐसे निशान लगता है। ये आप देखो देखने में कैसा लग रहा है, पूरी वीडियो देखना। वीडियो में देखो कितने अच्छा प्यारी लगी पूरी सीट। ये L20 वाइव लगे हैं, एंगल कॉप हैंड स्प्रे लगा है इसमें ही। और ये देखो फ्लैश टैंक ये अपना लग गया। सीट देख लो कितनी फिनिशिंग से लगी, थोड़ा सी भी नहीं लग रही कि अपन ने गलत लगी हो, एकदम सही लगी है। कैसी लग रही सीट आप बताना, लाइक कमेंट फॉलो शेयर।